Hi friends, this is KD Shivam once again. Today we are going to continue with Maxims of Equity. I hope you all have gone through my previous Maxims videos. Right? Agar koi query hai, toh please comment box mein likhiye. Aur if you liked it, please share or subscribe karo hamare channel ko. Aur bell icon press karna bhulna nahi so that aapko ye jo updation mil raha hai, wo milta rahe. Okay, so let's start. Today's maxim is he who comes into equity must come with clean hands. Qui ad equitum, qui ad equitatum venit puris manibus venindum est. ये लैटिन में है, राइट? ये इसका मतलब ये हुआ कि जो भी बंदा, जो भी पर्सन अगर लॉ ऑफ कोर्ट ऑफ इक्विटी में इक्विटी के लिए आता है, जस्टिस के लिए आता है, तो पहले उसे ये देखना है कि उसके हाथ क्लीन हैं, राइट? वो कुछ गलत करके तो नहीं आ रहा है ना, बिकॉज अगर आप खुद गलत है और आप अगर न्याय मांगो तो लॉ ऑफ इक्विटी में रूल नहीं है, मतलब लॉ ऑफ इक्विटी में आपको जस्टिस नहीं मिलेगा. दिस इज वॉट द मैक्सिम सेज. मीनिंग equity demands fairness not only from the defendant but also from the plaintiff. It is therefore said that he that hath committed an iniquity shall not have equity. While applying this maxim, the court believed that the behavior of the plaintiff was not against conscience before he came to the court. Right? Jaise maine kaha, sirf defendant se hum log fairness expect nahi karte, but also the plaintiff also must be the behave or remain with clean conduct and behavior in the suit he has applied for, right? Explanation: the person seeking relief must not himself guilty of illegal or immoral conduct with regards to the same transaction. But yahan pe aap dekhiye, uske jo purana jo hai, uska jo original conduct, usse koi matlab nahi. It is about guilty of illegal or immoral conduct with the regard to the same transaction. जिस transaction के लिए वो court of equity में आया है उसकी बात कर रहे हैं. Which will this entitle him to any assistance of the court? The court of equity will take into consideration the personal conduct of the plaintiff in the transaction in dispute, and if he had not sought the help of the court with clean hands, court will refuse to grant him the relief. Right? So, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं. सपोज किसी ने एक एजेंट रखा, बराबर, कुछ काम करने के लिए या कुछ काम देने के लिए एजेंट रखा. जब आप कोई एजेंट रखते हो, मतलब ही बिकम्स योर रिप्रेजेंटेटिव. सो वॉट एवर हिज एक्शन और वॉट एवर ही द डिसीजन ही टेक्स, ऑल आर कंसिडर्ड एज इफ यू हैव टेकन द सेम और यू हैव डन विद द एक्शन. तो ये what is this maxim says. So someone who hires an agent to represent him or her and then sits silently while the agent misleads another party in negotiations is as much responsible for the false statements as if he himself or she herself had made them. Barabar agar wo kuch bhi galti karta hai to you are fully responsible for that. Let's take one case, हाईवेमैन केस, राइट? इन दिस केस ये बहुत ही अजीब केस है, बराबर. अब देखो, जस्टिस मांगना गलत नहीं है, लेकिन कौन मांग रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. टू रोबर्स वेर पार्टनर्स इन दी ओन वे. ड्यू टू डिसएग्रीमेंट इन शेयर्स, वन ऑफ देम फाइल्ड अ बिल और अगेंस्ट अनदर फॉर अकाउंट्स ऑफ द प्रॉफिट ऑफ रॉबरी. बराबर, ये जो प्रॉफिट हुआ रॉबरी में, वो शेयरिंग में कुछ गलती हो गई या तो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई और एक चोर ने फाइल कर दिया केस, राइट? और अब जस्ट पार्टनरशिप के मुताबिक, केस ऑफ पार्टनरशिप में जस्टिस तो मिलता है इन द कोर्ट ऑफ इक्विटी में, लेकिन ये देखा जाता है कि वो कहाँ से आया, उसका कॉज ऑफ एक्शन कहाँ है, राइट? उसका ऑक्यूपेशन कौन सा है वो देखना बहुत जरूरी है. सो द कोर्ट्स ऑफ इक्विटी डू ग्रांट रिलीफ इन केस ऑफ पार्टनरशिप, बट हियर वाज अ केस वेयर द कॉज ऑफ एक्शन अरोज फ्रॉम एन इलीगल ऑक्यूपेशन. सो द कोर्ट रिफ्यूज टू हेल्प देम, राइट? दैट इज द थिंग, बिकॉज उनके खुद के हाथ
क्लीन नहीं थे, वो भी खुद चोर था, और इसलिए कोर्ट ऑफ इक्विटी जस्टिस देने से मना कर देता है या रिलीफ देने से मना कर देता है। द वर्किंग ऑफ दिस मैक्सिम कुड बी सीन व्हाइल गिविंग द रिलीफ ऑफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस इंजेक्शन रिसीशन और कैंसलेशन। वैसे एक दूसरा केस भी ले लेते हैं, रिक्स वर्सेस पामर। इन दिस केस यहाँ के ये केस बहुत ही अजीब है। ये केस में कैसा है कि इंसान एक डर के मारे ये सोच के कि उसके ग्रैंडफादर किसी और को अपनी जायदाद ना दें, बराबर विल में कुछ और ना लिख दें, वो डर से और जायदाद को पाने के वो में इच्छा में राइट वो अपने ग्रैंडफादर को खून कर देता है, बराबर। अब इक्विटी यहाँ चुप नहीं रहता, राइट। ही इन दिस अ मैन किल्ड हिज ग्रैंडफादर इन ऑर्डर टू रिसीव हिज इनहेरिटेंस क्विकर एंड फॉर फियर दैट द ओल्ड मैन माइट चेंज हिज विल ही लॉस्ट ऑल इक्विटेबल राइट्स टू द इनहेरिटेंस, बिकॉज यहाँ उसके हाथ खून से थे, राइट, जिससे उनके दादाजी का ही उसने खून किया हुआ था, जिनसे वो एक्सपेक्ट कर रहा था प्रॉपर्टी, राइट, दैट इज नॉट पॉसिबल। तो यहाँ वो ये मैक्सिम लागू पड़ता है, अप्लाई होता है। एप्लीकेशंस जैसे हमने दो तीन एग्जाम्पल देखे वही है। वन इज स्पेसिफिक परफॉर्मेंस, इफ द प्लेंटिफ हैज बीन गिल्टी ऑफ अनड्यू एडवांटेज ऑफ द कोर्ट, कोर्ट ऑफ इक्विटी विल रिफ्यूज द स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ ए कॉन्ट्रैक्ट। इलीगैलिटी, वेयर द पार्टीज टू एन इलीगल एग्रीमेंट अपीयर बिफोर द कोर्ट ऑफ इक्विटी फॉर डिविजन ऑफ द रिस्पेक्टिव शेयर्स टूवर्ड्स द प्रॉपर्टी ऑब्टेन्ड, इट इज रिवील्ड बिफोर द कोर्ट दैट दे हैड लूटेड इट एट द रोड, सो इक्विटी रिफ्यूज टू गिव एनी रिलीफ टू एनी पार्टी, बराबर, दैट इज कॉल्ड इलीगैलिटी। अभी हमने रॉबर का देखा ना, वो बोला फ्रॉड। इन केस ऑफ फ्रॉड इक्विटी विल नॉट ग्रांट रिलीफ टू ए पार्टी हु हैज कमिटेड फ्रॉड। बेनामी ट्रांजेक्शन, राइट, रियल ओनर इज नॉट अलाउड टू रिकवर द प्रॉपर्टी। और इन्फेंट्स मिसरिप्रेजेंटेशन, वेयर माइनर फ्रॉडुलेंटली कंसीलिंग हिज एज एंड ऑब्टेन्ड सम फ्रॉम हिज ट्रस्टी व्हिच ही वाज एंटाइटल्ड टू ओनली एट द एज ऑफ मेजोरिटी, he was refused to get the assistance from the court of equity, right? जब आप खुद गलत कर देते हो, जैसे ये माइनर ने किया, अपने 18 साल के पहले ही उसने कुछ पैसे ट्रस्टी से ले लिए, बराबर, ट्राई किया उसने, और क्यों, वो गलत है क्योंकि उसको 18 साल के बाद ही मिलना चाहिए, लेकिन उसने ये गलती किया, और फिर उसके बाद अगर आप कोर्ट ऑफ इक्विटी जाते हैं तो कोर्ट ऑफ इक्विटी एक्सेप्ट नहीं करता है। लिमिटेशंस, जनरल और टोटल कंडक्ट ऑफ द प्लेंटिफ इज नॉट टू बी कंसिडर्ड। मैंने जैसे पहले बताया था, जनरल और टोटल कंडक्ट, राइट, पर्सन कैसा है, डिफेंडेंट क्या करता था, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। इस ट्रांजेक्शन में, इस सूट में वो कैसा है, उसका बिहेवियर कैसा है, उसका कंडक्ट क्या है, वही इम्पोर्टेंट है। तो इट विल बी सीन वेदर ही वॉज क्ली ऑफ क्लीन हैंड्स इन द सेम सूट ही बॉट और नॉट, राइट। दिस इज व्हाट प्लेंटिफ के बारे में, तो प्लेंटिफ ये सूट में क्लीन हैंड्स वाला है कि नहीं वो देखते हैं। तो दिस इज व्हाट द लिमिटेशन इज, राइट। रिकग्निशन इन इंडिया, इंडिया में कहाँ किस किस सेक्शन में ये रिकग्नाइज, लॉ में रिकग्नाइज होता है। सेक्शन 23 ऑफ द इंडियन ट्रस्ट एक्ट, एन इन्फेंट कैन नॉट सेट अप ए डिफेंस ऑफ द इनवैलिडिटी ऑफ द रिसिप्ट गिवन बाय हिम। सेक्शन 17, 18 एंड 20 ऑफ द स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877, प्लेंटिफ्स अनफेयर कंडक्ट विल डिसएंटाइटल हिम टू बी टू एन इक्विटेबल रिलीफ ऑफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। तो ये चार सेक्शंस में ये मैक्सिम यूज होता है, राइट। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर अच्छा लगा और आपको ऐसा लग रहा है कि ये यूजफुल है, और अगर आपको इसके नोट्स भी चाहिए तो प्लीज इन्फॉर्म करना, आई कैन सेंड यू दी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, बराबर, सो दैट आपको यूज हो जाए, या तो फिर आप इसे दो तीन बार देखेंगे तो अभी आपको स्क्रीन से मिल जाएगा, राइट। तो इफ़ यू लाइक इट, प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, और लाइक एंड शेयर करो, शेयर बहुत सारा करो सो दैट सबको जाके पहुँचे, और बेल आइकन प्रेस करो सो दैट यू गेट दी अपडेशन, नेक्स्ट अपडेशन ऑफ आवर नेक्स्ट मैक्सिम। ओके, हैव अ नाइस डे, बाय।